हमारे यहाँ फ्लिप 4 बहुत दूर से आया था, जिसको किसी कस्टमर ने रिकमेंड किया था। भाई मैं उसका से आया हूँ, फ्लिप 4 था। इसका डिस्प्ले में प्रॉब्लम था, कस्टमर की शिकायत थी कि इसका डिस्प्ले ब्लैंक हो रहा है। बस हमने कुछ भी नहीं किया, इसका ये पत्ता चेंज किया है। इसका डिस्प्ले खराब नहीं होता है, अगर ब्लैंक होती है सिर्फ पत्ता चेंज करिए, फोन ओके हो जाता है। आप देखिए, हमने इसको ठीक किया है, माशाल्लाह बिल्कुल ठीक चल रहा है। आपके पास भी इस फॉल्ट का कोई फोन है तो आप भी ला सकते हैं।